अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। ये देखें शालामार का मंज़र, सुबह का टाइम है, हल्की हल्की बारिश हो रही है, बहुत ही प्यारा मंज़र है माशाल्लाह। ग्रीनरी देखें आप लोग, ऊपर बादल भी है, हल्की हल्की बारिश अभी भी हो रही है। ऐसे मौसम के बावजूद भी लोग वॉक करनी नहीं छोड़ते, फिर भी